मौसम की सूरत हाल से मुतालिक अहम खबर शामिल करते हैं कि रात के जुड़वा शहरों रावलपिंडी और इस्लामाबाद में अचानक मूसलाधार बारिश हुई है, जिससे मौसम खुशगवार हो चुका है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रात के वक्त होने वाली मूसलाधार बारिश से वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद और रावलपिंडी में जारी शदीद गर्मी का जोर टूट चुका है और मौसम भी काफी खुशगवार हो चुका है। याद रहे कि चंद रोज कबल महकमा मौसमियात ने रवा हफ्ते में मुल्क के बेशतर हिस्सों में गर्मी की शिद्दत में इजाफे का इम्कान जाहिर किया था। पाकिस्तान डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी PDM में पंजाब का बताना है कि तकरीबन एक हफ्ते तक वस्ती और जनूबी पंजाब में तकरीबन दर्जा हरारत 46 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंचने का इम्कान है, जबकि आवाम को गर्मी से बचाव के लिए एहतियाती तदाबीरें इख्तियार करने की भी हदायत की गई है।